हेलो दोस्तों, एक कंप्लेंट पे आए हुए हैं। देख सकते हैं कोको कोला का ये ट्रांसपेरेंट वाला फ्रिज है। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है नॉट वर्किंग का। तो चेक किए हैं तो इसमें डिस्प्ले वगैरह देख सकते हैं कि ऑन हो चुका है। इसमें प्रॉब्लम था कि वायरिंग वगैरह पूरा कट कर दिया था चूहा ने। इसका कंप्रेसर ट्रिप कर रहा था। फाइनली ये रिपेयर हो चुका है। 3.1 एम्पियर लेके देख सकते हैं ऑन हो चुका है। ऊपर फैन वगैरह भी प्रॉपर वर्किंग कर रहा है। ठंडा वगैरह भी बढ़िया कर रहा है फ्रिज में। क्योंकि फाइनली ये रिपेयर हो चुका है। ये इसका है कि जो कि कंप्रेसर भी देख सकते हैं 3.1 एम्पियर लेके बढ़िया वर्किंग कर रहा है। थैंक यू दोस्तों।